अक्सर आप जब ट्रक के नीचे देखते होगे तो ये रबर बैंड दिखते होंगे और आपको लगता होगा कि ये शो के लिए है, पर ये रबर बैंड शो के लिए नहीं होते। चलिए इस वीडियो में जानते हैं कि इस रबर बैंड का यूज़ क्या होता है। इस रबर बैंड की वजह से जो भी धूल मिट्टी या डस्ट या मड को साफ करने की ज़िम्मेदारी इस रबर बैंड की होती है, जिससे आपके जो ट्रक के चक्के रहेंगे वो साफ रहेंगे और क्लीन रहेंगे। अगर आप इस रबर बैंड को नहीं लगाते हो तो इस चक्के की हालत देख ही सकते हैं। यहाँ पर मड जमा हो चुका है। इसके कारण से रबर बैंड लगाना ज़रूरी होता है। इसी की तरह अच्छे अमेजिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। ओके बाय।